ज्वालामुखी के बारे में अर्थ कैसा होता है और मैग्मा और लावा में क्या फर्क होता है। पृथ्वी के गम में बेहद गर्मी है। गम का टेम्परेचर बहुत 6000 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। जब धरती भूगोल में प्लेट सरकती है और एक दूसरे से टकराती है तो भारी प्लेट नीचे दब जाती है और हल्की प्लेट ऊपर उठ जाती है तो वो परमाणुओं का निर्माण करती है। जबकि भारी प्लेट दब जाने के बाद पृथ्वी के हिस्सों में जाती आवाज और जिन्हों अंदर एनर्जी के कारण पर उसका मेंटल ग्राउंड सब पिघलकर मैग्मा बन जाता है और बेहतर गर्मी के कारण बहुत ऊपर रहता है। ये मैग्मा हल्की प्लेट में तवा बनाता है और आखिरकार से तोड़ के लावा के विस्फोट के साथ बाहर निकलता है, जिसे हम ज्वालामुखी या वोल्केनो कहते हैं। आप पृथ्वी के समय तक जम जाने के बाद ज्वालामुखी के पहाड़ बनते हैं और जब ठंडी और सुड़ंग से लावा बाहर निकलता है तो उसे ज्वालामुख कहा जाता है। यहाँ दोस्तों मैग्मा और लावा में कुछ ज्यादा फर्क नहीं है और वो जो गर्म और पिघला हुआ बनता है तो उसे मैग्मा कहा जाता है और वही पदार्थ बाहर निकलता है तो उसे लावा कहा जाता है। अगर धरती की जगह ठोस हो और मैग्मा की सतह बाहर ना निकल सके और ज्वालामुखी विस्फोट ना हो तो धरती कांपती है और भूकंप के झटके महसूस होता है। इसके प्लेट्स में हादत जलन होती है और सर्कल होता है, अर्थक्वेक होता है। इसमें गैस राख अंधियों से लावा के रूप में बाहर निकलता है और धरती की जगह जम जाते हैं। आप पृथ्वी के समय तक हिस्सा ज्वालामुखी के फटने का नतीजा है। फ्रांस इन ज्वालामुखी का हिस्सा है जिंदा ज्वालामुखी। तो जिंदा ज्वालामुखी वो है आज हमारे धरती पर है ज्वालामुखी। भारत के अंडमान आइलैंड पर सक्रिय ज्वालामुखी है और हवाई तिक्का मोला कोला और क्राकातोआ विस्फोट और सक्रिय बहुत ही खतरनाक ज्वालामुखी है। दूसरा पता है सुसुत ज्वालामुखी। सुसुत ज्वालामुखी वो है जो वर्षों से शांत है, स्तब्ध है, ना सोए हुए। देखिए कभी सक्रिय जागरण हो सकते हैं। ऐसे ज्वालामुखी बहुत ही खतरनाक साबित हो सकते हैं। आपसे इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। गुड डे, टेक केयर।